फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल। जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैं अपने चैनल पर डालती हूँ ड्राइंग की वीडियो। आज मैं बना रही हूँ पैरेट की ड्राइंग और आप भी इसे देख करके बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं। कोई भी आसानी से इसे बना सकता है, चाहे उसे ड्राइंग आती हो या नहीं आती हो। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए।